हेलो गाइस, वेलकम बैक। आज का जो टॉपिक है वो है कोरोना वायरस पोस्ट रिकवरी सिम्टम। मींस कोरोना वायरस के इन्फेक्शन के बाद जब हम निगेटिव हो जाते हैं, हमारी रिकवरी हो जाती है, तब कुछ ऐसे पोस्ट रिकवरी सिम्टम्स हैं जो कि रिलीफ नहीं हो रहे हैं। उसमें सबसे कॉमन जो रिपोर्ट किया जा रहा है दैट इज़ कफ़। कफ़ एक ऐसा सिम्टम है जो आपके रिकवरी होने के बाद, आपके ठीक होने के बाद वो सबसे ज़्यादा रह जा रहा है। उसके अलावा लॉस ऑफ टेस्ट, स्मेल, वीकनेस, कई ऐसे सिम्टम्स हैं, बट कफ इज़ द मोस्ट सीरियस सिम्टम विच इज़ वन ऑफ द मोस्ट कॉमन प्रेजेंटिंग सिम्टम इन कोविड-19 पेशेंट आफ्टर रिकवरी। तो चलिए इस वीडियो में हम जानेंगे कि कफ किस मैकेनिज्म से होता है, पोस्ट रिकवरी के बाद क्यों होता है, उसका ट्रीटमेंट क्या है, उसके मैनेजमेंट्स क्या है जो आप घर पे कर सकते हैं, सो दैट बिकॉज ऑफ दिस कफ जो सोशल आइसोलेशन और जो प्रॉब्लम हो रही है रिकवरी के बाद वो ना हो। तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। ये देखिए कुछ मेजर सिम्टम्स हैं ड्यूरिंग और आफ्टर कोरोना वायरस इन्फेक्शन, जिसमें कि आपने देखा होगा फीवर, किसी को डायरिया, हाइपरटेंशन की भी प्रॉब्लम होती है। बट जो सबसे कॉमन सिम्टम्स हैं वो है फीवर, शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ, रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस, वीकनेस, चेस्ट पेन, कैंसर और कफ। सॉरी, कैंसर स्पेसिफिकली कुछ क्लिनिकल कंडीशंस हैं उसी में है, अदरवाइज कफ। सो ये मेजर सिम्टम्स हैं जो कि कोविड इन्फेक्शन के होने के साथ होते हैं, बट उसके बाद रिकवरी के बाद भी देखे गए हैं। वो सबसे कॉमन सिम्टम है कफ। तो चलिए जानते हैं कि ऐसा क्यों होता है। सो लॉस ऑफ टेस्ट एंड स्मेल एंड द कफ दिस इज वन ऑफ द मोस्ट कॉमन प्रेजेंटिंग सिम्टम इन कोविड पेशेंट। फीवर, लॉस ऑफ टेस्ट, स्मेल, इनके साथ कफ जो है सबसे ज़्यादा रिपोर्ट किया गया है। कई पेशेंट्स में ये वीक्स, मंथ तक रह जाता है, 1 मंथ, 2 मंथ, 3 महीने तक रिपोर्ट किया गया है। फैटीग, कॉग्निटिव इम्पेयरमेंट, पेन, जो वीकनेस है वो भी रिपोर्ट की गई है लॉन्ग टर्म में। बट बाकी कोई सीरियस इन्फेक्शंस नहीं है, बट कॉमन कोल्ड, कफ जो मेन सिम्टम है एक्यूट फेज ऑफ इन्फेक्शन में देखा गया है, पोस्ट इन्फेक्टिव फेज में भी कफ कंटिन्यू बना रह रहा है। सो ये एक रिस्क है कम्युनिटी ट्रांसमिशन का, बिकॉज अगर कफिंग कंटिन्यू रहेगी तो एक रेस्पिरेटरी ड्रॉपलेट के थ्रू इन्फेक्शन का भी चांस रहता है। फिर ये पेशेंट्स के लिए एक स्टिग्मा होता जा रहा है, बिकॉज सोशल आइसोलेशन फील करता है पेशेंट अगर उसको कफिंग है तो, स्पेशली ड्यूरिंग दिस पैंडमिक। सो ये आप मैकेनिज्म अगर देख रहे हैं आप इस इमेज में, तो आपको मैं आप कुछ डिटेल में बताता हूँ कि ऐसा कफिंग क्यों हो रहा है इस कोरोना वायरस के चक्कर में, क्या मैकेनिज्म है। सो अगर मैं इसके सिर्फ 2 वर्ड में मैकेनिज्म का आंसर दूँ, सो दिस इज़ न्यूरो इन्फ्लेमेशन एंड न्यूरो इम्यून मॉड्यूलेशन। मीन्स कि कोविड का इन्फेक्शन सिर्फ लंग्स में ही नहीं है, दैट इज़ कॉजिंग अ न्यूरो इन्फ्लेमेशन। मीन्स वो नर्व तक सेंसेशन ले जा रहा है जो कि कफ और बाकी रिफ्लेक्स को ब्रेन तक कंट्रोल कर रहे हैं। आप इस इमेज में समझने की कोशिश करो, ये एपिथेलियल सेल्स हैं और कोरोना वायरस इनके थ्रू एंटर कर रहा है, और एंटर करने के बाद ये जो ग्लियल सेल होते हैं, ये न्यूरोनल सपोर्ट सेल्स होते हैं, ये उनको एक्टिवेट करने के बाद, उनसे अटैच करने के बाद कुछ ऐसा लोकल इन्फ्लेमेटरी एनवायरनमेंट क्रिएट कर रहा है। ये जो आप जो छोटे छोटे डॉट्स देख रहे हैं दैट इज़ न्यूरो एक्टिव इन्फ्लेमेटरी मीडिएटर्स। मीन्स ये साइटोकाइंस हैं। साइटोकाइंस का जो प्रोटीन जो अभी हम लोग ब्लड टेस्ट में कराते हैं, IL-6, CRP हम देखते हैं, सो ये इन्फ्लेमेटरी बायोमार्कर्स हैं। सो ये वायरस क्या कर रहा है, ये इन्फ्लेमेटरी बायोमार्कर्स को रिलीज़ करता है, और जितने हम लोग के रिसेप्टर्स होते हैं न्यूरॉन के ऊपर, उसके थ्रू ये वायरस एक्टिवेट होके अंदर आ जाता है और अंदर के मीडिएटर्स को एक्टिवेट कर रहा है। फिर न्यूरॉन इन्फेक्शन हो रहा है, डायरेक्टली न्यूरॉन इन्फेक्शन हो रहा है, न्यूरॉन एक्टिवेशन हो रहा है, और कफ रिफ्लेक्स हमेशा एक्टिवेट हो जा रहा है। सो ये जो न्यूरोपेप्टाइड्स रिलीज हो रहे हैं ये न्यूरोजेनिक इन्फ्लेमेशन कर रहे हैं। अल्टीमेटली फाइनली दिस कफ इज कॉजिंग न्यूरो इम्यून इंटरेक्शन विच इज़ अ सीरियस प्रॉब्लम। सो ये आपने देखा, ये जस्ट एक मैकेनिज्म है कि कोरोना वायरस किस तरीके से हमारे इम्यून सेल्स को एक्टिवेट करके वहाँ पर एक इन्फ्लेमेटरी एनवायरनमेंट क्रिएट कर रहा है जिसके थ्रू की कफिंग कंटिन्यू रह रही है। सो अब हम देखते हैं कि व्हाट आर द कॉजेज ऑफ पोस्ट कोविड कफ। मीन्स जब
हम इन्फेक्टेड हो चुके हैं, इन्फेक्शन होने के बाद हम नेगेटिव भी हो चुके हैं। सो क्या ऐसे कॉजेज़ हैं जो कि हमको कंटिन्यू कफिंग दे रहे हैं? अभी तो आपने देखा कि जब हमको इन्फेक्शन होता है तो कोरोना वायरस किस तरीके से हमारे कफ को एक्टिवेट करता है, मीन्स उसका मैकेनिज्म क्या है, वायरस अंदर कैसे जाता है, कैसे काम कर रहा है। बट जब हम रिकवर कर चुके हैं, वायरस अभी हमारी बॉडी में नहीं है, तब भी क्या कॉज हैं कफिंग के? सो कफिंग के अगर आप कॉज देखें, जो उसने डैमेज किया है हमारे लंग पैरेन्काइमा को, फिब्रोटिक डैमेज, या फिर जो एयरवेज को डैमेज किया है, या फिर जो आपने ट्रीटमेंट लिया, मींस कोविड के टाइम पे आपने स्टेरॉइड्स लिए, एंटीवायरल्स लिए, मेडिसिन ली, एंटीबायोटिक्स ली, उसकी वजह से जो डैमेज हुआ लंग पैरेन्काइमा को, या लंग्स फेब्रोटिक चेंजेस जो हुए हैं, वो जब डैमेज हो जाते हैं उसके बाद भी कफिंग कंटिन्यू रहता है। एक स्टिमुलस को आपने डिस्टर्ब कर दिया, जो एक कफ रिफ्लेक्स था, तो वो आपको हमेशा, जो कुछ कोविड पोस्ट रिकवरी के बाद पेशेंट्स होंगे वो फील कर रहे होंगे कि उनको कफ आ रहा है बार बार, मीन्स लाइक गले में इस टाइप का दिस इज एन एग्जाम्पल कि इस टाइप से एक अलग से फीलिंग आ रही है कि अब मुझे खांसी आएगी, अब मुझे खांसी आएगी। बट ये एक कफ रिफ्लेक्स को डिस्टर्ब किया है उसने, कोरोना वायरस ने। दैट इज़ वाई दिस इज़ द रीज़न कि बार बार कफिंग आ रही है। नाउ द वेरी इंपॉर्टेंट मैनेजमेंट ऑफ कोविड-19 एसोसिएटेड ड्राई कफ, बिकॉज मोस्टली ड्राई कफ रिपोर्ट किया है। किस तरीके से हमको ड्राई कफ को मैनेज करना है वो देखते हैं। द वेरी फर्स्ट ऑप्शन इज़ हनी। हनी जो है एक ऐसी रेमेडी है जो कि सोर थ्रोट को बहुत ही टाइमली मैनर में रिजॉल्व करती है। ये एक ऐसा OTC मेडिकेशन है जो इवन स्टेरॉइड से भी ज़्यादा इफेक्टिव रिपोर्ट किया गया है। ऐसा नहीं है कि ये सिर्फ एक आयुर्वेदिक ड्रग है और बस इंडिया में ही इसको सजेस्ट किया जा रहा है। मैं आपको बता दूं कि ये एक UK नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ हेल्थ एंड केयर एक्सीलेंस की गाइडलाइन में है कि जिनको एक्यूट सिम्टम है कोविड का, उनको केवल हनी देना है। बट अलॉन्ग विद हनी देर आर अदर रिकमेंडेशंस। यू विल टेक अ हनी विद हर्बल टी। आप हर्बल टी के साथ, गर्म पानी के साथ, लेमन के साथ, अदरक के साथ आप हनी ले सकते हो, बिकॉज हनी विल गिव अ सूदिंग इफेक्ट। और अगर आप लेमन के साथ लोगे तो देन लेमन विल हेल्प यू विद द कंजेशन। इट्स अ होम रेमेडी, इट्स अ वेरी गुड कि आप उसको किसी भी तरीके से अपने डाइट में ऐड करिए। आपको कंजेशन में बहुत हेल्प मिलेगा। दिस इज द फर्स्ट, हनी। नाउ व्हाट इज द सेकंड? सेकंड इज वाटर। बोला जाता है कि आप बिल्कुल हाइड्रेटेड रहो कोविड के टाइम पे भी और कोविड के रिकवरी के टाइम पे भी। सबको रिकवरी हो जाए तो आपको हाइड्रेटेड रहना है, प्लेंटी ऑफ वाटर पीना है, हल्का सा गर्म पानी पीजिए इंस्टेड ऑफ नॉर्मल वाटर। सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज़ कि आपको वो हल्का सा गर्म पानी सिप सिप करके पीना है, ना कि एक साथ। तो आपको एक लंबे लंबे सिप में स्लो स्लो पानी पीना है, सो दैट कि वो आपके थ्रोट को रिलैक्स करे। नाउ द थर्ड वन इज़ द स्टीम इनहेलेशन। इसका मैंने एक अलग से आपको वीडियो बनाया है कि स्टीम इनहेलेशन आर वेरी हेल्पफुल, बट उसको लेने का एक तरीका है। बिकॉज ड्राई कफ है, आपको स्टीम डायरेक्टली नहीं लेना है। स्टीम लेने से पहले आपको नॉस्ट्रल में हल्का सा ऑयल डालना है। वो ऑयल मस्टर्ड ऑयल भी हो सकता है, कोकोनट ऑयल। आपको लगाना है, सो दैट स्टीम और ड्राई करती है नेजल पैसेज को। आपको हल्का सा ऑयल लगाना है, देन आपको स्टीम लेना है। देन स्टीम के सेशंस हैं, मैंने अपने दूसरे वीडियो में बिल्कुल ठीक से एक्सप्लेन किया है। स्टीम के सेशन 3 से 4 मिनट के होते हैं, 5 बार लेना होता है विद इन एन आवर। 1 घंटे के ये पूरे सेशन होते हैं, टोटल 20 मिनट के, 3 से 4 मिनट का। आपको स्टीम अपने कफ के, अपने सिम्टम्स के अकॉर्डिंग 2 से 3 मिनट, 2 से 3 टाइम्स भी ले सकते हैं पर डे। वाटर में आपको क्या ऐड कर सकते हैं जो आपको बहुत यूज़फुल करे, मीन्स लाइक जिंजर, क्लोव और यूकेलिप्टस ऑयल। ये आपको सूदिंग इफेक्ट देंगे, रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस से कम करेंगे और कफ जो कंजेशन है उसमें बहुत रिलीफ होगा। स्टीम इज़ वन ऑफ द बेस्ट ऑल्टरनेटिव। नाउ दीज आर द प्रोबायोटिक्स। अब आप सोच रहे होंगे प्रोबायोटिक्स कफ में कैसे हेल्प करेंगे, बट आई एम गोइंग टू टेल यू दैट प्रोबायोटिक्स ये बेनिफिशियल माइक्रो ऑर्गेनिज्म होते हैं, हो किसी की भी नॉर्मल हेल्थ के लिए। दीज विल नॉट हेल्प यू डायरेक्टली इन योर कफ, बट ये आपका गैस्ट्रो इंटेस्टिनल फ्लोरा को ठीक करेंगे। दैट विल सपोर्ट योर इम्यून सिस्टम, इम्यून फंक्शन थ्रू आउट द बॉडी। जब इम्यून फंक्शन ठीक काम करेगा, जो रिफ्लेक्सेस हैं, जो स्टिमुलेशंस हैं, जो इन्फ्लेमेशंस हैं
अपने रेस्पिरेटरी सिस्टम में ज़्यादा हो गए हैं, वो बाय डिफ़ॉल्ट ठीक होंगे। तो प्रोबायोटिक्स आपको इनडायरेक्टली सपोर्ट करते हैं। सो यू मस्ट टेक प्रोबायोटिक्स इन एनी फॉर्म। आप दही ले सकते हो, एक्सटर्नल प्रोबायोटिक्स आते हैं उनको ले लो, which will help your support your immune system. Now the fifth one is the turmeric. Turmeric ये एक मैजिकल आयुर्वेदिक हर्बल और हमारे हर किचन में होती है। इज़ अ ग्रेट एंटीसेप्टिक, एंटीवायरल एंड एंटी इन्फ्लेमेटरी एजेंट। ये किसी भी टाइप के रिकवरी के इन्फेक्शन में रिकवरी में बहुत हेल्प करता है। करक्यूमिन इसका मेन कंपोनेंट है जो कि कफ और अस्थमा टाइप के सिम्टम्स में भी बहुत यूज़फुल है। अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक इन्फेक्शन में, ब्रोंकाइटिस, टॉन्सिल में ये बहुत यूज़फुल है। आप इसको एक रेगुलर टी की तरह ले सकते हैं। उसमें बस आधा टेबल स्पून टर्मरिक पाउडर, देन उसके अंदर आप ब्लैक पेपर भी ऐड कर सकते हैं अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग, या फिर आप दूध के साथ भी इसको ऐड कर सकते हैं। ये ड्यूरिंग इन्फेक्शन और पोस्ट रिकवरी आपको दोनों टाइम लेना है। नाउ दिस इज़ द लिकोरिस रूट, दैट इज़ मुलेठी। मुलेठी आज से नहीं, बहुत पहले से, एंशिएंट टाइम से यूज़ की जा रही है। दिस इज़ वेरी यूजफुल टू एलिवेट द पेन, क्लियर द कफ एंड ईज इन कफिंग। सो इसका अगर आपको मिलता है तो आप इसको नॉर्मली गर्म पानी में एक चाय की तरह बना सकते हैं। इट विल हेल्प टू रिड्यूस थ्रोट इरिटेशन एंड स्पेशली द कंजेशन। सो दिस इज़ वन ऑफ द वेरी यूजफुल ड्रग। नाउ द सेवेंथ इज द मिंट लीफ। ये इस टाइम मिंट का सीज़न है। पुदीना आपको सब जगह मिलेगा। दिस इज़ वेरी इफेक्टिव एंड कैन हेल्प because this specially affect the throat nerves that may reduce the recurrent bouts of dry cough। जो बार बार सूखा कफ आ रहा है, अगर आप इसको लोगे, बिकॉज ये जो है डायरेक्टली थ्रोट नर्व पे काम करता है और कंजेशन को क्लियर करने में बहुत हेल्प करता है। आपको करना क्या है, 3 से 5 पे पुदीने की लीव्स को लेना है और उसका हल्का सा चाय बना लेना है, बॉईल कर लेनी है और उसको कुछ कुछ टाइम पे ठंडा होने के बाद लेना है। सो मिंट लीफ। नाउ द जिंजर, एज यू ऑफ ऑल नो, ये हर किचन की फर्स्ट होम बेस्ड रेमेडी होती है। कोई भी इन्फेक्शन होता है, जिंजर। सो इट इज़ रियली वेरी हेल्पफुल और ये कफ के लिए तो बहुत ही इफेक्टिव है। ये एंटी माइक्रोबियल है, एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टी है, इम्यून सिस्टम को बूस्ट करती है और स्पेशली जो एक्यूमुलेटेड म्यूकस होता है रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में, उसको निकालने में बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल है, रिपोर्टेड है। नाउ ये जो कफ रिफ्लेक्स होते हैं, जो मैंने अभी आपको बताया कि जो न्यूरो इम्यून मॉड्यूलेशन कोरोना वायरस ने किया, जिसकी वजह से कफ रिफ्लेक्स डिस्टर्ब हो जाते हैं, उनको ठीक होने में टाइम लगता है, तो पोस्ट कोविड में कफ कंटिन्यू रहता है। सो जिंजर एक ऐसी चीज़ है जो कफ रिफ्लेक्स को ठीक करती है, स्मूथ मसल को रिलैक्स करती है एयरवे में। सो अगर वो उसको रिलैक्स करेगी तो आपको बार बार कफ नहीं आएगा। ये आप किसी भी फूड आइटम्स में ऐड कर सकते हो, इसका चाय ले सकते हो, इसको डायरेक्टली भी आप मुंह में रख के उसको हल्के हल्के चबा सकते हो। सो इसको आप हनी के साथ ऐड करो, दैट इज़ वेरी बेनिफिशियल फॉर ड्राई कफ। नाउ सम ड्रग्स, बिकॉज अगर आपसे ये ऑल्टरनेटिव मेडिसिन ये डेफिनेटली रिलीव करेंगी, बट इन केस कुछ केसेस ऐसे हो सकते हैं जहाँ पे कफ की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो और इनसे इतना सिग्निफिकेंट इफेक्ट नहीं आ रहा हो, तो उस केस में आपको क्या करना है, इनहेल्ड कॉर्टिकोस्टेरॉइड्स होते हैं, वो लेने पड़ सकते हैं। वो डायरेक्टली इन्फ्लेमेशन को रिड्यूस करते हैं। कुछ ओटीसी कफ मेडिकेशन है, कफ सप्रेसेंट, डेक्स्ट्रोमेथॉर्फिन, या फिर कुछ एंटीहिस्टामिनिक्स हैं। बेनाड्रिल सिरप आपने देखा होगा, सबसे कॉमन है, जो कि बहुत दिया जाता है अगर कुछ रिलैक्सेशन नहीं मिलता है। ओटीसी डिकंजेस्टेंट्स हैं सच एज सुडाफिन, ये भी सिरप और टैबलेट के फॉर्म में आता है। सो ये कुछ मेडिसिन हैं कोडीन बेस्ड, वो जो आप ले सकते हैं, वो एंटीटसिव काम करती हैं। लो डोज मॉर्फिन बेस्ड कोई भी कफ सिरप हो, सो दैट विल डेफिनेटली वर्क। जैसे मैंने आपको बताया, ओपियोइड या कोडीन या लो डोज मॉर्फिन, ये एंटीटसिव इफेक्ट करती हैं और ये कफ को रिलैक्स करेंगी, स्पेशली बिकॉज ये ब्रेन स्टेम की वजह से हो रहा है। सो आप कोई भी ऐसा कफ सिरप जो कि कोडीन बेस्ड होगा, मॉर्फिन बेस्ड होगा, यू कैन टेक इट। नाउ द लास्ट वन इज़ द योगा, ऑफ कोर्स, बिकॉज आपके अलग अलग योगा के कुछ ऐसे स्पेसिफिक पोजेज हैं जो आपके रेस्पिरेटरी
सिस्टम को बहुत ही रिलैक्स करते हैं, जिसमें कि चाइल्ड पोज है, स्टैंडिंग फॉरवर्ड बैंड पोज है, सीटेड स्पाइनल ट्विस्ट है, उत्तरासन और द कैमल पोज। ये जो पोजेज होते हैं ये आपके लंग्स को ओपन करते हैं, रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को रिलैक्स करते हैं और ऑक्सीजनेट्स करते हैं एंटायर रेस्पिरेटरी सिस्टम को। इवन कुछ पोजेज जब आप पूरा स्ट्रेच करते हैं, इट एक्टिवेट्स द फेरिंग्स, द नेजल पैसेज, एंड ऑल्सो इट स्टिमुलेट्स द नर्व्स ऑफ द रेस्पिरेटरी सिस्टम। सो अगर ये नर्व्स स्टिमुलेट होंगे तो आपके जो डिस्टर्ब रिफ्लेक्सेस हैं वो नॉर्मल कंडीशन में आएंगे। बट स्टिल द की स्ट्रैटेजी टू कॉम्बैट कोविड-19 एज ऑफ यू ऑल नो कि हमको हर चीज़ मेंटेन करनी है स्टिल, अगर इन्फेक्शन हुआ है नहीं हुआ है, बिकॉज अभी तक कोई ऐसी मेडिसिन नहीं है, कोई ऐसे ड्रग नहीं है, कोई ऐसी वैक्सीन नहीं है जो 100% क्लेम करे कि सारे सिम्टम्स को सप्रेस करेगा एंड दैट कैन ओनली बी इफेक्टिव। सो ये रेमेडीज़ जो हैं ये इसलिए बताई जा रही हैं सो दैट कि जो सिम्टम बहुत ज़्यादा एग्रेवेट कर जा रहे हैं, इसकी वजह से मॉर्टेलिटी रेट बढ़ जा रहा है, लाइफस्टाइल डिस्टर्ब हो रहा है, वो सब ना हो। सो ये सब आपको फॉलो करना है, हाइजीन, डिस्टेंसिंग, अलॉन्ग विद आप जो आपको मैंने मेडिकेशंस बताए, ट्रीटमेंट, अगर वो आप लेंगे सो पोस्ट कोविड रिकवरी में बहुत यूज़फुल होगा। So we just need to understand more about the mechanism by which vagal sensory neurons are activated by the virus. Means virus आपके sensory neurons को भी activate कर रहा है and through the process of neuroinflammation and neuroimmunity. So I think आपको समझ में आ गया होगा कि ये immunity पे कितना effect डाल रहा है. So nothing will work unless you do. So thank you for watching this video. I guess कि आपको उसका मैकेनिज्म, कफ का मैकेनिज्म क्या है वो समझ आया होगा। सो प्लीज़ हिट द लाइक बटन एंड सब्सक्राइब द चैनल। थैंक यू।